व्हाट आई एट इन अ डे। आज मेरा ऑफ डे था, इसलिए मेरी सुबह थोड़ी लेट स्टार्ट हुई। जब मैं उठी तो पता चला कि घर में स्पैगेटीज बन रही थी, तो मैंने डिसाइड किया कि ब्रेकफास्ट में वही खा लूँगी। सो आज मैंने स्पैगेटीज से ब्रेकफास्ट किया। फिर लंच टाइम पर बहुत दिनों के बाद पकोड़े बने थे, तो मैंने वो केचप के साथ खाए। आफ्टरनून स्नैक में अपनी क्रेविंग को ख़त्म करने के लिए मैंने फ्राइड कॉर्न खाया। डिनर टाइम पर मैंने पराठा कड़ी के साथ खाया। वैसे कड़ी में पकोड़ा भी था, लेकिन मैंने वो नहीं लिया क्योंकि मुझे कड़ी में पकोड़ा कुछ खास पसंद नहीं है। अभी हम डिनर कर ही रहे थे कि मम्मी ने मैकरोनी भेज दी। मैं पहले खाना खा चुकी थी और पेट भी फुल था, इसलिए मैंने सोचा फ्रिज में रख देती हूँ, कल गर्म करके खा लूँगी। लेकिन जब आपको पता हो कि फ्रिज में कुछ मज़े का है तो नींद कहाँ आती है। सो आई एंडेड अप ईटिंग इट। वेल, दिस इज एवरीथिंग दैट आई एट इन माय डे। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टेक केयर। बाय बाय।